स्वर्णकार चेतना पत्रिका रेवाड़ी के मई 2009 के अंक में प्रकाशित एक लेख जिसका शीर्षक है एक आवाज आखिर क्यों। इस लेख को हमारे स्वर्णकार समाज के अधिवक्ता ओपी आर्या जी जयपुर ने लिखा। आज उस लेख को मैं आपके बीच वीर सुना कॉम यूट्यूब चैनल के माध्यम से पेश कर रहा हूं और आशा करता हूं कि मेरा समाज इस लेख पर विचार करे, चिंतन करे, मन करे। आज पूरे देश में हर समाज का एक मुकाम है, एक पहचान बनी हुई है, सरकार भी उन्हें महत्व देती है। क्या आप नहीं चाहते कि अपने समाज को भी वह स्थान मिले जो अन्य समाजों का है? अपना समाज पिछड़ा हुआ है, उपेक्षित है, समाज में एकता का अभाव है, क्यों? समाज का हर व्यक्ति यह चाहता है कि हमारे समाज को भी अन्य समाजों की भांति अपना स्थान हासिल हो, सरकार अपने समाज को पूर्ण महत्व दे। लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। क्या वजह है कि हमारे पास सब कुछ होते हुए भी सफलता कोसों दूर है? इन्हीं मुद्दों पर आप सभी से बातचीत करना लाजमी है। दोस्तों, आपको यह विदित ही होगा कि अपने समाज में कई ऐसे शख्स हैं जो आज सरकार में, सिने जगत में, प्रशासनिक सेवा में, न्यायिक सेवा में, केंद्रीय सरकार में, चिकित्सा के क्षेत्र में, टेक्नोलॉजी इंजीनियर आदि क्षेत्रों में अच्छे पदों पर मौजूद है। कुछ व्यक्तियों को छोड़कर बाकी के लुप्त है अथवा अपनी पहचान छिपाए हुए है। वे नहीं चाहते कि उनकी पहचान स्वर्णकार के रूप में हो। आखिर ऐसा क्यों? कई ऐसे धनाढ्य व कारोबारी है जो अपने सुदृढ़ कारोबार से एक अच्छे मुकाम पर अपना स्थान पूरे देश में बनाए हुए है, फिर भी अपना समाज पिछड़ा हुआ क्यों है? साथियों, अपना समाज उन्नति करे, समाज में एकता कायम हो और उस मुकाम पर पहुंचे जिसका कि वह वास्तव में हकदार है। आज हमें एक ऐसे संगठन की आवश्यकता है जिसके माध्यम से समाज उस मुकाम तक पहुंचे जिससे समाज वंचित है वो मुकाम समाज को हासिल हो सके। तो आइए हम सभी को मिलकर इन मुद्दों पर मनन करना होगा, वैचारिक मंथन करना होगा, तभी हमारे समाज को अपना वास्तविक स्थान हासिल होगा। प्रश्न नंबर 1, क्यों नहीं होती समाज में एकता? प्रश्न नंबर 2, कई गांवों, शहरों में भवन होने के बावजूद उनका पर्याप्त फायदा समाज के लोगों को क्यों नहीं मिल पाता? प्रश्न नंबर 3, ऐसा क्या करें जिससे समाज को अन्य विकसित समाजों की भांति स्थान व सफलता मिले? प्रश्न नंबर 4, अपने समाज को सरकार तवज्जो क्यों नहीं देती? इस वास्ते क्या किया जाए? मेरा समाज के सभी सदस्यों से यह विनम्र अनुरोध है कि इन मुद्दों पर अपने महत्वपूर्ण विचार एवं सुझाव बताएं ताकि इन समस्याओं का समाधान सुचारू रूप से किया जा सके। हम सब की मिलकर चिंतन एवं मन करना होगा, तभी इस समाज का भला होगा। आपका एवं समाज का शुभचिंतक ओपी आर्या, अधिवक्ता, जयपुर।